सध्या आता विधान परिषदेचे विरोधी पक्षनेते अंबादास दानवे हे माध्यमांशी संवाद साधले दोन वर्षापूर्वी विधान परिषद निवडणुकीच्या सत्तेचा दुरुपयोग आहे सत्ता कुठं कुठं पोहोचती आता आपण न्यायव्यवस्थेवर बोलू शकत नाही परंतु न्याय एकाला एक आणि एकाला एक ताबडतोब एक दिसत अनिल देशमुखावर आरोप होते तर गणपत गायकवाड स्वतःच स्वतःच्या रिव्हॉल्वर गोळी मारतात हे सगळ्या जगाने बघितलेलं आहे आणि तरी अनिल देशमुखांना त्यावेळेस मतदानाला येऊ दिलं नव्हतं आणि आज गणपत गायकवाडनं जर अलाव केलं असेल तर मला वाटतं हा सत्तेचा दुरुपयोग आहे निवडणूक आयोग बायस आहे का हा प्रश्न पुन्हा एकदा आज निर्माण होणार आहे आणि मला वाटतं भारतीय जनता पार्टीच्या दबावाखाली हा निवडणूक आयोग सुद्धा त्यांचाच बटीक त्यांच्याच घरचा सालदार त्यांच्याच घरचा गडी अशा पद्धतीनं काम करतो हे स्पष्ट होईल परवानगी दिली आहे मी सांगतोय मी हा विषय बोललेलो आहे की कशा पद्धतीनं हा बायसपणा आहे सत्तेचा बेमर्वत थोरपणे वापर आहे आपण सगळ्या उघड्या डोळ्याने आपण सगळं बघतोय हे पाच तसं ऑब्जेक्शन दिलेलं आहे तसं ऑब्जेक्शन निवडणूक अधिकाऱ्यांना दिलेलं आहे आता पुढचा निर्णय त्यांच्या हाती आम्ही याच्याशिवाय काही करू शकणार नाही में जिस तरीके से आप जो न्याय देख रहे हैं बीजेपी के एमएलए को वोटिंग करने दी जा रही है वही अनिल देशमुख जी जो पहले जेल में बंद थे उन्हें परमिशन नहीं दी गई नहीं ये तो इलेक्शन कमीशन और जो व्यवस्था है ये कैसी बाय से सामने आती है अनिल देशमुख जब जेल में थे उनको अलाउड नहीं किया गया उनपे तो आरोप थे कोई, कोई उस पर प्रूफ नहीं था अभी तो गणपत गायकवाड़ जो विधायक है उन्होंने तो खुलेआम पुलिस स्टेशन में रिवॉल्वर से गोली मारी है वो शायद कोर्ट को नहीं दिखता होगा क्योंकि न्याय व्यवस्था के आंख पे पट्टी होती है काली वो लगाए होंगे कोर्ट ने इसके ऊपर ज्यादा क्या बोल सकते सर एक और मुद्दा है पूजा खेड़कर का जो आई एस ऑफिसर है कई चीजें सामने आई है फेक कास्ट सर्टिफिकेट फेक मेडिकल सर्टिफिकेट उसके साथ साथ उनके पेरेंट्स का वीडियो आ रहा है जो रिवॉल्वर लेके फार्मर्स को धमकाने का ये पूरा जो प्रकरण आया है उस पर सरकार कुछ कर नहीं रही जो देखो आईएस ऑफिसर होता है बड़ी मेहनत से होता है उससे समाज की बड़ी अपेक्षा होती है उसके कुछ प्रोटोकॉल्स रहते हैं और पूजा खेड़कर जो नाम की आईएएस ऑफिसर है वो तो नहीं आई है और नए ऑफिसर प्रोबेशनरी पीरियड में जो प्र, जिस प्रकार उन्होंने खुद के प्राइवेट व्हीकल पे आ, लाइट लगाया है वो गलत है हमने तो जो सुना है कलेक्टर ऑफिस में कलेक्टर जब छुट्टी पे थे तो पूरा सामान उनके ऑफिस का उन्होंने खुद के ऑफिस में लेके आई है और ये भी सुना है कि उनके सर्टिफिकेट में भी कुछ धांधली है मैं समझता हूं जो यूपीएससी बोर्ड है इसकी पूरी जांच करेगा और पूजा खेड़कर अगर गलत हो तो उस पर कार्रवाई करेगा पेरेंट्स के वीडियो आए धमकाने के धमकाने को लेकर तो पेरेंट्स और वो अलग बात है पेरेंट्स ने क्या करना है वो बच्चों को क्या लेना है और बच्चों ने क्या करना और पेरेंट्स को ऐसा मैं बोलूंगा पेरेंट्स ने अगर इसके कारण थोड़ी धमकाया वो अलग होगा लेकिन पेरेंट्स ने धमकाया हो या न हो उससे मुझे लेना देना नहीं लेकिन पूजा खेडकर जिस प्रकार यूपीएससी से आईएएस हुई है इस प्रकार का बर्ताव ये सैन्य महाराष्ट्र में या देश में आईएएस ऑफिसर का एक अलग महत्व है अलग वजूद है